अस्सलाम वालेकुम भाई। तो आज हम तरबेला डैम आ गए हैं, ठीक है। तो आज कोई मुर्गी का ऐसा सीन नहीं है कि मुर्गी की वीडियो या अंडों की वीडियो। आज फिशिंग करने के लिए भाई तरबेला डैम की तरफ हम आ गए। तो अभी टाइम हो रहा है सुबह के 6 बज रहे। तो ये पॉइंट हमें ख़ास नहीं लगा, तो यहाँ से हम सोच रहे हैं कि भाई किसी और जगह पे जाए ना, जो पॉइंट समझ भी आए। तो ये एक पॉइंट है जहाँ पे हम आके खड़े हुए हैं। हमने पीछे राडें सेट की थी, आपको नज़र आ रही होंगी, मैं बैक कैमरे से दिखाऊंगा। तो ये सामने देख सकते हैं, हर बंदा अपना अपना पॉइंट कवर करके बैठ जाता है ना। तो ये हमने अपनी छोटी सी एक अम्ब्रेला लगा दी है कि धूप सूप से थोड़ा बचें। ये हमारी राडें हैं 3। तो अभी फ़िलहाल हमने 3 राडें लगाई हैं। आगे अब देखते हैं कि शिकार कब होएगा, तो जब होएगा वैसे ही आपको मैं बता दूँगा ना। तो ये हमारा सामान है, बाइक पे हम आए थे। सफ़र थोड़ा लंबा था, एंजॉयमेंट का रास्ता है पूरा, बहुत मज़ा आता है इस रास्ते पे भी ना। और इधर आने से ना दिल भी खुश हो जाता है यार, इतना बड़ा डैम है माशाल्लाह। और ये हमें एक दाना लगा है, ठीक है माशाल्लाह जी, पहला दाना। ये भाई हमारा पहला दाना माशाल्लाह राड पे लगा है, ठीक है। तो अभी हम इसे निकालते हैं। निकालो जी निकालो, पीछे पीछे आ पीछे आ देखो, मैं ज़्यादा निकालूँ सर, पीछे आ पीछे वीडियो रोक दो। मैं जाली निकालूँगा छोटे, उस बैग में से जाली देना जो नहीं उधर उसको पानी के पास जाओ, नहीं जाएगा क्यों। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बस मैं वीडियो रोक रहा हूँ। ये देखे भाई, ये बिल्कुल छोटा बच्चा आया है हाथ में, पर है ये पापलेट, सही है। इसको हम रिलीज़ कर रहे हैं और रिलीज़ करना भी चाहिए, क्योंकि यार ये ना खा सकते हैं ना क्या। तो ये हमने रिलीज़ कर दिया, ठीक है। ये हमारा दाना जाली में पड़ा हुआ है। तो भाई जैसा कि आपने देखा, हमें माशाल्लाह 2 किलो का दाना था भाई। ये 2 किलो का रोहू था, बिल्कुल फ्रेश ताज़ा हमें लग गया था। सुबह ही सुबह हमें जाने के साथ 1 घंटा, हाँ सॉरी भाई मैं इस साइड का नाम बताना भूल गया। इसको कहते हैं साजिद का नरला। ये उसी जगह है पनिया, जहाँ लोग जाते होंगे, जो वीडियो देखेंगे वो समझ जाएंगे ना, जो इस इलाके के हैं, जो यहाँ शिकार के लिए जाते हैं। तो इसको कहते हैं साजिद का नरला। नरला कहते हैं ये जगह को ये। और ये हमारे सामने जो भाई खड़े थे, इन भाइयों को माशाल्लाह माशाल्लाह भाई 8 से 10 दाने लगे। एक अभी भी इन्होंने पकड़ लिया है, तो वो मैं थोड़ा सा जूम करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि इस टाइम ना वो पकड़ रहे हैं जाली में। अगर वो बंदा कोई जाए ना तो वो डर के निकल भी जाते हैं, टप्पा लगा देते हैं। तो ये देखें माशाल्लाह बहुत प्यारा इनको दाने लगे थे। हमें भाई एक ही लगा, ठीक है। हमें ज़्यादा नहीं लगा, हमें एक ही लगा। ये भी शुक्र है कि यार एंजॉयमेंट भी हो गया और लग भी गया ना। तो माशाल्लाह इनके दाने बहुत प्यारे यार, अच्छे अच्छे दाने लग गए थे। 8 से 10 दाने इनको लग गए थे, वो भी सारे रहू। 2 किलो 1.5 किलो 2 किलो 1.5 किलो से कम कोई भी मछली का दाना नहीं था। ये देखें, ये कम से कम 1 किलो से ऊपर का दाना है। इसके बाद फिर एक छोटी सी मच्छी लग जाती है हमें, और उसको ये देखें भाई, ये जो है ना 5वीं दफ़ा यही लग रही है, ये पापलेट, ठीक है। तो ये छोटी है, इनको पहले भी मैंने रिलीज़ कर दिया है, अभी भी इसको भी मैं रिलीज़ कर दूँगा, ठीक है। ये छोटी है, कोई फ़ायदा नहीं। वैसे तो 5 हो गई थी, कल के बंदा ने भी खा सकता है, चलो इनको जाने दो।